बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ऑलराउंडर इमरान। आज आपके लिए मैं ओके कंपनी का पावर प्लग लेके आऊँ। एसी पावर प्लग जो एसी के लिए बना हुआ है, बहुत ही स्पेशल है। 40 एम्पेयर का। ये देखें, ये जो बारीक सुराख है, ये मोबाइल चार्जर जो होता है ना, इसमें सही लगता है। 40 एम्पेयर का है। इसमें हर तरह का इम्पोर्टेड शू लग जाता है। एसी के लिए बनाया हुआ है। और इसके ये देखें, पोर्सलिन बेस है। ये देखें, ब्रास की पतरी वगैरह जो है ये नीचे, ये और ये गुटके ये भी ब्रास के हैं। पेज देखें, वो भी भारी पेज लगाए हुए हैं ताकि आराम से तार लग सके जी। पोर्सलिन भी देखें, अच्छी क्वालिटी की है। ये ओपन बोर्ड पे भी लग जाता है और अंडर बोर्ड पे भी लग जाता है। इसकी थर्मोकोल की पैकिंग होती है, ये सामने आपको नज़र आ रही होगी। मार्केट में तो वैसे और भी बहुत नाम के पावर प्लग हैं, लेकिन मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता। लेकिन इतनी मशहूर कंपनी है, लेकिन क्वालिटी कुछ भी नहीं है उनकी। रेट भी इतना ज़्यादा है। तो आप जब भी एसी के लिए पावर प्लग लें तो अगर मार्केट आएँ, शालमी मार्केट, तो ओके का नाम लेके तलब करें। रेट भी बहुत मुनासिब है, चीज़ भी अच्छी है। इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। इंशाल्लाह आपको अगली वीडियो में मिलेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें ताकि नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। बेल के बटन भी प्रेस कर दें। शुक्रिया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलेंगे। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।